Hello kids, today I am going to explain you poem A Queen Cornfield written by Christina Georgina Rossetti. She was an English poet who wrote devotional, romantic and children's poem. She is famous for poems like Goblin Market, Remember and In the Black Midwinter. This poem is related about our environment, how this poet loves the environment, loves the nature. And when the poet was in the cornfield and she sees a skylark singing, how she feels, how she imagines about the nature. This is described in this poem. Let's read the poem first. The earth was green, the sky was blue. I saw and heard one sunny morn. A skylark hang between the two, a singing speak above the corn. A stage below in gay accord, white butterflies danced on the wing, and still the singing skylark soared, and silence sank and soared to sing. The cornfield stretched a tender green to right and left beside my walks. I knew he had a nest unseen somewhere among the million stalk. And as I paused to hear his song, while swift the sunny movement slid, perhaps his mate sat listening long and listened longer than I did. Let me first explain the first stanza. The earth was green, the sky was blue. पोएट कहना चाहता है कि ये धरती जो थी वो हरी भरी थी और आसमान जो था वो नीला था. I saw and heard one sunny morning. Sunny morn. Sunny morning का शॉर्ट फॉर्म है. एक दिन सुबह के समय चमकीली धूप में पोएट जो है वो देखती है और सुनती है. A skylark hang between the two. वो क्या देखती है कि एक स्काईलार्क जो है, चातक पक्षी कहा जाता है जिसे, वो इन दोनों पृथ्वी और आसमान के बीच में झूम रही है. A singing speak about the corn. झूमती हुई वो गाना गा रही है. कॉर्न, अबाउट द कॉर्न, मक्के के खेत के ऊपर. A stage below in gay accord. खुशियों के मंच पर नीचे. White butterflies danced on the wing. White butterflies जो हैं, तितलियां जो हैं, वो अपने पंखों पर डांस कर रही हैं स्काईलार्क के गाने के ऊपर. And still the singing skylark soared. स्काईलार्क जो है बहुत ऊपर उड़ रहा है गाना गाते हुए, और उसके गाने पर ये जो वाइट बटरफ्लाइज जो हैं वो डांस कर रही हैं. एंड साइलेंट सैंक एंड सोड टू सिंक. साइलेंट सैंक, चारों तरफ एकदम शांति छाई हुई है और खाली स्काईलैक, चातक पक्षी का ये गाना सुनाई दे रहा है. The cornfield stretched a tender green to right and left beside my walks. कॉर्नफील्ड की जो हरियाली है, मक्के के खेतों में जो हरियाली छाई हुई है, पोएट जो जहाँ जहाँ जा रही है उसे चारों तरफ वो हरियाली नज़र आ रही है. जहाँ भी वो देख रही है, अपने ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं, वहाँ उसे सिर्फ और सिर्फ वो हरियाली दिखाई दे रही है. I knew he had a nest unseen somewhere among the million stalk. कवियत्री जो है, पोएटस, ये कहना चाह रही है कि उसे पता है कि इस स्काईलार्क का कहीं ना कहीं इन मक्के के खेतों में कोई घोंसला ज़रूर होगा जो कि उसे दिखाई नहीं दे रहा है.
एंड एज आई पॉज टू हियर हिज सॉन्ग, वो कहती है कि जब मैं रुकती हूँ उसका गाना सुनने के लिए, वाइल स्विफ्ट द सनी मोमेंट्स लेट, ये जो पल था सुबह का वो बहुत जल्दी से बीता जा रहा था। सुबह का जो पल था वो जिसे इंजॉय करी थी, वो पल बहुत ही जल्दी से बीत रहा था। Perhaps his mate sat listening long and listened longer than I did. पोएटिस जो है वो कहना चाह रही है कि उसका जो मेट है, स्काईलार्क का जो साथी है, वो उसका ये गाना शायद पोएट से पहले, कवि से पहले ही, बहुत पहले से सुन रहा होगा। अब इस कविता के माध्यम से पोएटिस जो है, कवयित्री ये कहना चाहती है कि प्रकृति की सुंदरता में खो जाना बहुत आसान होता है। जो लोग प्रकृति से प्यार करते हैं वो बहुत आसानी से प्रकृति की सुंदरता में खो जाते हैं। आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड दिस पोएम।